हेलो गाइस, वेलकम टू गुडूज वर्ल्ड। चलो आज फूलों की माला बनाते हैं। पंछी नदियाँ पवन के झोंके, कोई सरहद ना इन्हें रोके। सरहद इंसानों के लिए सोच। इसको बनने में तो बहुत टाइम लगेगा। अब चलो अपन डायरेक्ट ट्रांसलेशन करते हैं। ये देखो, ये बन चुका है। कैसा लग रहा है? कमेंट करके जरूर बताना।